मॉडर्न घरों के लिए बहुत सारी चीजें मार्केट में आती रहती हैं। चाइना में एक ऐसा किचन तैयार किया गया है जो सारे का सारा टच सिस्टम पे काम करता है। जगह कम होने की वजह से अलमारियां फोल्ड हो जाती हैं, इनमें खूबसूरत लाइटिंग की जाती है। इसके अलावा ड्रेसिंग टेबल का ग्लास भी बहुत खूबसूरत है, ये भी फोल्ड हो जाता है। कपड़े लटकाने वाली अलमारी में भी टच सिस्टम दिया गया है। इसको टच करने से हैंगर्स नीचे आ जाते हैं और इसको टच करने से हैंगर्स वापस ऊपर चले जाते हैं। किचन में जो लगाई गई फोल्ड होने वाली अलमारियां हैं, अगर इनके नीचे कोई चीज रख दी जाए तो वो चीज टूटती नहीं है, बल्कि अलमारी वहीं पर रुक जाती है। रात के वक्त ये फोल्डेबल अलमारियां बहुत खूबसूरत लगती हैं क्योंकि इनमें बहुत ही खूबसूरत लाइट्स लगाई जाती हैं।